नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मयंक महेश्वरी। आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube चैनल में। आज हम बताएंगे कि किस प्रकार सर्दी का बहुत आसानी से, यानी हमें खांसी हो रही है सर्दी के द्वारा, तो हम उसकी खांसी को कैसे एक पान के प्रयोग से उससे ख़त्म कर सकते हैं। सबसे पहले हमें लेना है एक देसी पान का पत्ता। ये अजवाइन है, अजवाइन जो हमेशा हमारी मसालदानी में मौजूद रहती है। और ये है लाहौरी नमक, फलाहारी नमक, या फिर और भी कई नामों से, जैसे सेंधा नमक भी बोलते हैं हम इसे। ये लेना है हमको। और ये देसी पान का पत्ता जो किसी भी पान की दुकान पे बड़ी आसानी से हमें मिल जाएगा। इसको इस प्रकार से, इसके जो पीछे की पार्ट है हमें इस तरीके से अलग कर देना है, और इसी प्रकार से आगे की जो नोक है उसको भी हटा देना है। और जिस किसी को भी खांसी हो उसको पान के पत्ते पे थोड़ा सा अजवाइन और थोड़ा सा सेंधा नमक रखकर दे देना है, और 4-5 दिन लगातार उसको दें। उससे खांसी में बहुत ज़्यादा जल्दी फ़ायदा होगा और हमें एंटीबायोटिक्स लेने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी।